और कतला दोनों का झूठ। अरे भाई से और मिर्ग लगा गई दोनों का शक बिल्कुल गलत निकले गए। अरे भाई देखते हैं खिंचल दे इधर है। अरे भाई अरे भाई ये देखो यहाँ पर 10 नंबर है। मैंने बोला अरे भाई कतला गाइस बोला और चिलापी गई क्या हुआ इसका। अरे भाई सर और गाइस बिल्कुल सही रोहू ही निकला। ये देखो शादी तो अरे भाई और देख लो गए और भाई साहब मुझे पहले गाइस गुड इवनिंग। हां गाइस गुड इवनिंग। और गाइस शाम के वक्त आ चुके 6 बोटी देखने के लिए। हां गाइस और जो गदा डैम में गाइस पहले दिन है तो चलो देखते हैं पहले दिन पहले शाम कितनी मच्छी मिलती है हमको देखते हैं गाइस। ओ भाई पेड़ है यहाँ पर खींच रहे हैं देखते हैं खींच दे इधर है। अरे भाई अरे भाई ये देखो आज के दिन की शाम की पहली बोनी गाइस पहली पहली अरे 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 शांत शांत फ्रेश है तो फल रहेगा ही। अरे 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 क्या दिया गाइस बहुत भागने की कोशिश कर रहा था बहुत फाइनली भाग गया लेकिन खरिया में गाइस कहीं जा नहीं सकता और कहीं जाने भी नहीं देंगे उसको। अरे भाई साहब जाल लग गया यहाँ पर। हाँ जाला पर लगना ही है। बहुत काटी है इस वाले तालाब में बहुत गाइस बहुत। आपको थोड़ी मच्छी आएगी कौन सी आती है तो और भाई और देख लो गए और भाई साहब मुझे पहले लगा कि ये मर ही गए ये कानों को ऐसे लगा लेकिन देखो गाइस बैक टू बैक 2 रहा हुआ गए। हाँ और जिन भाइयों ने अभी तक चैनल को लाइक नहीं किया था यार प्लीज लाइक कर दो। लाइक करो यार भाई के लिए। और दादा निकाल दिया मन भाई ने अपने छोटे भाई को सपोर्ट करो यार। हाँ कानू भाई आगे बैठा है मैं ये पीछे बैठा हूँ ऐसा समझ लो। और ये देखो 2 नंबर की दाल 2 नंबर। और इनको जिंदा रखेंगे गाइस बांध कर कैसे रखेंगे जिंदा कैसे रखते हैं हम इसको सुबह तक वो भी जानने के लिए गाइस वीडियो में इन तक जरूर बने रहे। तो चलो देखते हैं तीसरी मच्छी है यहाँ पर। तीसरी है क्या लो बोलता हूँ। चलो देखते हैं। अरे भाई साहब और गाइस बिल्कुल सही रोहू ही निकला। अरे भाई मैंने सोचा गाइस रोहू निकल रहा है तो फिर मैंने रोहू बोल दिया। कानों को लगा फॉर्म में ज्वाइन हो ना जाए। हाँ लेकिन रोहू आ गया और फाइनल रोहू आ गया और ये डाल दिया। और फिर से एक बार मैं रोहू भी बोलता हूँ। चलो देखते हैं अब 4 नंबर की कब आती है। 3 तो बहुत जल्दी निकल गई। हाँ और फिर से मैंने रोहू बोल दिया है गाइस। चलो देखते हैं चौथी कब तक आती है तो। अरे भाई मैं तू कौन सी बोल रहा है बोल। ये सुपर नस गाइस ये ठेंगना सुपर नस 4 नंबर का। हो गाइस इसको ले लेते गाइस क्योंकि ले रहे हैं इसको अभी तो। अरे भाई चलो 5 नंबर की देखते हैं। 5 नंबर गाइस इतनी गई यहाँ से चली गई लगता है गई जो मच्छी वहाँ से चली गई। और भाई साहब और यहाँ पर गई कतला मेरे से गलत निकला। 5 नंबर का कतला फिश आ गया गाइस। हाँ गाइस और भी मैं फिर से भी रोहू ही बोलता हूँ। चलो देखते हैं और भी कौन भाई रोहू ही बोलने वाला है। हाँ चलो देखते हैं 6 नंबर की रोहू आती है या कोई अदर मच्छी आती है। तू कौन सी बोल रहा है तू बोल रहा नहीं है मच्छी। चलो मैं रोहू बोलता हूँ। तूने भी रोहू चलो मैंने भी रोहू बोल दिया। अरे भाई साहब चलो सुपर नस बोलता हूँ और ये बदल नहीं सकता सुपर नस ही निकला गाइस। मेरा शक बिल्कुल सही। तूने बदला है। अब बदलने का नहीं फिर से मैं रोहू ही बोलूंगा अब बदलने का नहीं। ठीक है चलो 6 नंबर और 7 नंबर का रोहू आएगा। अरे भाई से और मिर्ग लगा गई दोनों का शक बिल्कुल गलत निकले गाइस। अरे भाई और ये दुबक के बैठ गए मच्छी और रात में आ गई बाहर। हाँ यानी कि दिन में ओ भाई रात में बाहर नहीं आई होगी। अब दुबक के बैठ गई अंदर लेकिन हम भी कम थे क्या भी जाले जो को पीर रखे बाहर उसे लगा कि भाग गए जाले लेके। लेकिन हम भी जाले तो पड़ी रखे
और ये तो अब बताने के लिए भाग नहीं सकती क्योंकि क्या भाई जाएगी हमारे खड़े में। हाँ, और ये आज के दिन की 7 नंबर की है गाइस। 7 नंबर। 7 नंबर है इनका ना। कितने नंबर ये? 7 नंबर ही है। अरे भाई, लेकिन गाइस आप बोलोगे तो मैं चेंज कर सकता हूँ। आप बोलोगे 6 तो मैं 6 ही मान लूँगा। हाँ। और ये देखो 7 नंबर। 7 नंबर डाल दी। मैं क्या मच्छा गिन रहा नहीं। दे भाई 7 नंबर डाल। फिर से एक बार दो ही बोल देता हूँ मैं। और चिलापी गई। 8 नंबर की मच्छी निकली चिलापी। इधर चिलापी निकलेंगे। अब मुझे पता है तो मैं चिलाप बोलने वाला हूँ। तू बोल कौन सी बोल रहा तू? चलो तूने तो 2 मच्छी को पहले। रोहू में चिलाप बोला है। और गाइस रोहू ही। रवि गाइस रवि। क्या हुआ है इसका? मर गया साला। मुझे लगता है जाल देखने के बाद लगा उधर ही पीछे और उधर ही टपक गया। ठीक वैसे हुआ होगा। भाई अरे भाई पीछे से फंदे फाड़ कर निकाल रहा है मन भाई उसको, क्योंकि अगर 6 बोटी शायद का है नहीं तो फिर आगे से काय को निकलेगा। भाई अरे भाई साहब अभी तो गाइस ये बिल्कुल फ्रेश है। सिर्फ इसको इस वजह से हम ऊपर रख रहे नाव के कि गाइस ये तैरता नहीं, बाकी बिल्कुल ठीक ठाक तैरता नहीं गए। और गाइस कैसा भी हो, जिंदा भी हो मरा हुआ भी हो, उसके कलर तो वाइट क्यों होते हैं? वाइट ही होते हैं ये भाई। और ये यहाँ पर 10 नंबर है। मैंने तो बोला अरे भाई कतला गाइस। बोला अरे कतला गाइस। अरे फ्रेश कतला है गाइस। फ्रेश कतला अभी लगा हुआ है गाइस। और ये कारिया कूड़े खा रहा है। और 10 नंबर डाल दिया। चलो हाँ गाइस। चलो अब 11 आता है। 11 नंबर कहाँ है छुपा हुआ? और ये 11 नंबर रोहू। बोलने से पहले आ गया गाइस। तुझे सूंघती नहीं है क्या पहले मच्छी? अरे भाई मर जाएगा तू, ऐसे मत आपट ले, खुद को मत मार ले इतना। गाइस भाई आगे भाई और ये डाल दिया गाइस। मैं ठंडा हुआ ऐसा। और ये यहाँ पर है गाइस। और कतला दोनों का झूठ। अरे भाई जबरदस्त। कतले ने गजब की एंट्री मार दी। दोनों का शक बिल्कुल गलत। चुप बैठो। कचर कचर कर रहे तुम, कचर पचर कर रहे। मैं हूँ कतला भाई इधर। हट जाओ दोनों भी। भागो दोनों भी, जिधर जाना है उधर जाओ। अरे भाई साहब देखो भाई फ्रेश कतले हैं। 12 नंबर। 12 नंबर गाइस। 12 और अब 13 नंबर को भी मेरा हुआ था। 13 नंबर भी यहाँ पर है गाइस। देखिए मुझे देखिए 13 नंबर। ओ भाई साहब देखिए तो क्या है, राहुल है फिर। रवि बोला और रवि निकला गाइस। दिखे तो क्या ही है गाइस, हमारा चांस तो चला गया। बोलने के लिए कुछ बचा ही नहीं। गाइस मैंने पहला बोला गाइस, फिर मैंने इधर मुंडी निकाली और फिर कार में पिक किया और देख लिया गाइस। मुझे थोड़ी दिखी थी कैमरे में। भाई फिर मैंने बाद मुंडी जाकर देखा और सच में था गाइस। क्या लगता है कानून निकलेगी ना? और चिलापी गाइस। ओ भाई दोनों के ही गलत गई, बिल्कुल गलत निकले। अरे भाई फिर से अब मैं तो बोलूंगा। अब तो बोल कौन सी बोल रहा था? बोलूंगा। अरे भाई मन भाव तो कुछ भी नहीं बोल रहा है गाइस। अरे भाई और सुबह से बहुत अच्छी मच्छी मिली गाइस।
सुबह से 2 गुना मच्छी ज़्यादा मिली गाइस। तो 2 गुना सुबह से 2 गुना ज़्यादा मच्छी मिली। अगर पैसों की बात करें तो गाइस 10 किलो निकल गया आराम से। 10 सच्ची किलो। बता रहा हूँ 10 किलो निकल गई। 200 रुपये की होती मार्केट के हिसाब से 2000 की। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगा हमको कमेंट में जरूर बताओ। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करो, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करो। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय। बाय बाय।